दोस्तों, ये है हमारा अपराजिता का प्लांट। ये एक परमानेंट प्लांट है। इसके फूल ब्लू, पर्पल, व्हाइट कलर में मिल जाएंगे। इनके फूल सिंगल पेटल और डबल पेटल आते हैं। 8 इंच के गमले में इनको हम लगा सकते हैं। ये एक तरह की बेल है, तो इसके साथ सपोर्ट वगैरह देने के साथ ये और ज्यादा अच्छे से बढ़ता है। इसको सीड्स और कटिंग दोनों से उगा सकते हैं। इसमें जो सीड्स बनते हैं, जब ये सूख जाते हैं तो जहाँ ये पौधा लगा हुआ होता है उसी में ये गिर जाते हैं और अगले साल ये उग जाएंगे। ये पौधा बहुत ही शुभ माना जाता है। इसे आप अपने घर की नॉर्थ ईस्ट दिशा में लगाएं। इसकी केयर के लिए वर्मी कंपोस्ट को 2-3 महीने में